अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अली, डायरेक्टर AliandSultanGroup आप सबसे मुखातिब हूँ। आज हम प्रीसिंक्ट 4 बहरिया टाउन कराची में मौजूद हैं। ये प्लॉट नंबर 1014 500 गज का प्लॉट है। ये आज सुबह ही हमने एक्सकवेट किया है। ये विद बेसमेंट घर बनने जा रहा है। 6 बेड विद अटैच बाथ, ड्राइंग, डाइनिंग, किचन, पार्किंग, लाउंजेस। तो ये वीडियो बनाने का और अपलोड करने का मकसद ये है कि आप लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि बहरिया टाउन कराची में इस वक्त भी आप बहुत निहायत मुनासिब कीमत में बहुत अच्छा घर अपने प्यारों के लिए बना सकते हैं। यहाँ के रेट्स को अगर आप कराची की दूसरी सोसाइटी से कंपेयर करें तो माशाल्लाह बहुत जो है फ़र्क पड़ेगा। और बहरिया टाउन में जो एमिनिटीज़ हैं वो अपनी मिसाल आप हैं। तो जितने भी मीडियोकर किस्म के लोग हैं, मिडिल अर्नर्स, उनके लिए ये मेरा मशवरा है कि काइंडली बहरिया टाउन को एक दफ़ा ज़रूर विज़िट करें ताकि आपको डिसीजन लेने में आसानी हो। और कंस्ट्रक्शन के हवाले से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कितनी ज़ोर शोर से कंस्ट्रक्शन जारी है। घर तामीर हो चुके हैं, कई घरों में रिहायशी मौजूद हैं, ये आप देख सकते हैं। और एक मज़ीद वीडियो मैं बहुत जल्दी अपलोड करने वाला हूँ जिसमें मैं बहरिया टाउन की कंस्ट्रक्शन फेज़ में जाने से पहले के मरहलों को डिस्कस करूँगा डिटेल में। तो आप सबसे ये मेरी गुजारिश है कि अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली उसे सब्सक्राइब कीजिए। और कोई भी फ्यूचर में आपकी कोई भी क्वेरीज़ हों या कोई भी सवालात हों तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर्स के ऊपर हमसे रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप सबकी तवज्जो का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।